सो गाइस हम लोग आए हैं चिकन बनाने मंतोष के मड़ई में। देखिए दिखा रहे हैं आपको, ये पुष्कर ब्लॉगर हैं जो देख लीजिए, यही चिकन बनाएंगे आज। गाइस आज हमारा चिकन एकदम देहाती स्टाइल में एकदम फारू चिकन बनाएंगे। तो गाइस देख सकते हो पूरा मटेरियल हम लोग रेडी कर चुके हैं। इसको अभी हम लोग लाहे लाहे मिलाएंगे, ठीक है। इसको मिक्स करके इसको ढापेंगे लगभग 10 मिनट, क्योंकि तब तक इसमें पूरा मटेरियल घुस जाएगा, तब इसको हम लोग बनाएंगे। काफ़ी स्पेशल तरीका से, यूनियन तरीका है दोस्तों। अभी घर पे आप भी बना सकते हो, वो भी कम बजट में। तो जल्दी जल्दी घर पे बनाओ और मस्त करो और यूज करो और जल्दी जल्दी पार्टी करो और लाइक करो, कमेंट करो।